है क्या? वो गर्दन में है क्या? लूज लूज लूज, सांस लीजिए, छोड़िए, लूज, सांस लीजिए, छोड़िए। ठीक है, कोई दिक्कत? सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, पेट के बल हो जाइए। हाथ पीछे, सांस लीजिएगा, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, बस इधर सो जाओ। सांस लीजिएगा, छोड़िए, सांस लेके छोड़ के रोकना है, ठीक है? सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, बुलाइए, बुलाइए, बुलाइए। सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, बुलाइए, बुलाइए, बुलाइए। सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत? हाथ पर, हाथ पर, हाथ पर फोकस करो होगा। लूज लूज, बॉडी को लूज रखना है। लूज लूज रखिए, अपने से नहीं मूव करना है। लूज लूज लूज, बॉडी को रिलैक्स, रिलैक्स। लूज लूज,
इधर करवट लीजिएगा लूज, यहाँ दीजिए नीचे वाला, इसको लॉक करिए, इसको लॉक करिए, सांस लीजिएगा, छोड़िए, लीजिए, छोड़िए, लीजिए, छोड़ दीजिए, बस। कोई दिक्कत? इस हाथ को दे दीजिए हमको, लॉक करिए एल्बो को, इस हाथ को, इस हाथ को। सांस लीजिएगा, छोड़िए, लीजिए, छोड़िए, छोड़िए मत, हाथ मत छोड़िए, हाथ छोड़िएगा तो सेट नहीं हो पाएगा। चलिए लीजिए लास्ट, बस। अब चीते हो जाइए, बराबर हुआ। सांस लीजिएगा, छोड़िए, थोड़ा सा और ऊपर घसक जाइए, बस एकदम सीधा रहिए, रिलैक्स होकर। सांस लीजिएगा, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, बस। थोड़ा सा ऊपर घसकिए, करवट लेके उठ के बैठिएगा, करवट लेके, अभी ऐसे मत उठिएगा, कभी करवट लेके उठना है। चीते उठिएगा तो दर्द बढ़ जाएगा। नीचे गोल कर लीजिए, आगे थोड़ा सा घसकिएगा, आगे घसकिए, बस। हाथ पीछे गर्दन पे ऐसे करिए, लूज, सांस लीजिएगा, छोड़िएगा, सीधे होइए, लूज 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 लूज, लूज लूज लूज, उठिए तो इस पर से बैठ जाइए। सांस लीजिएगा, छोड़िए, कोई दिक्कत?